बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है तुस सारे ना ठीक हो। अजकल ना मौसम ऐसा चल रहा है जिस विच के सारे बीमार हो लगे। किसी की नज़ला जुकाम खांसी बुखार हर किसी नाल भी मसला होने लगे है। जिसम ना दर्द करना हड्डियां टुटना उठने का दिल नहीं करना पिया। एक कावा बहुत ही अच्छा है तुसा सारे बना के इस्तेमाल करो। जेडे भी बीमार हो अल्लाह तुसा सारे की सेहत देवन। तुसा सारे बना के इस्तेमाल करो। अल्लाह तुसा की इंशाल्लाह जल्द सेहत दे सन। ये बहुत ही अच्छा कावा है तुसा सारे भी बना के इस्तेमाल करें। मैं एक कप कावा बना लगी हाँ जिस वास्ते मैं 2 कप पानी इंदा इसकी मैं उबाल आमने थोड़ी गर्म कर सा। सही तरह उबाल आ जाना चाहिए। कावा बनाने वास्ते तुसा की चाहिए नाम है लहसुन मलट्ठी नींबू सब्ज इलायची सौंठ दालचीनी लौंग अदरक और बड़ी इलायची। अदरक की ते लहसुन की ऐसा लंगरी भी चंगी तरह चुट लैसा ताकि इसना कावे भी सही तरह जायका आवे। साबत ही चीज़ा अगर बंदा विच पासी उसना इतना असर नहीं निकलेगा। लंगरी चंगी तरह चुट के पासो तो सही असर निकलेगा। जेल्लै पानी की सही तरह उबाल आ जाए उस विच तुसा शामिल कर सो पलट्ठी ना सकड़ा। इसकी थोड़ा जा पकाना है। सौंठ की भी तुसा चंगी तरह चुट के पाना है। पूरा सकड़ा ही नहीं विसा छोड़ना या सही तरह चुट लवो। मलट्ठी की पा के तुसा चंगी तरह इस काटना है। जिला तुसा तको कि मलट्ठी का रंग कावी की आना शुरू हो गया नाल ही तुसा इसमें शामिल कर छोड़े सौंठ और इसकी भी तुसा काटना है थोड़ा जा। सब्ज इलायची तो बड़ी इलायची की भी मैं चुटकिया भी शामिल कर छोड़िया। इसने नाल शामिल कर छोड़ो दालचीनी लौंग अदरक ते लहसुन का पेस्ट और इसकी तुसा सही तरह पका के इस्तेमाल करना है। तुसा 2 कप पानी इंसो तो तकरीबन 1 कप पानी रह जाए। इसकी चंगी तरह तुसा पकाना है। ताकि जो सारिया चीज़ा अस इस्तेमाल कर लगे उन्होंने असर सही तरह बाहर आवे। कुछ लोग कावा इस तरह बनाने की चीज़ा शामिल की एक उबाल आया जी कावा बन गया। कावा इस तरह नहीं बनना। कावे की चंगी तरह तुसा पकाओगे तो कावा बन सारा असर सारिया चीज़ों ने निकला बाहर। ये देखो कावे ना रंग भी चेंज होना पे। जितना तुसा पकासो उतना असर चीज़ा ने निकल सी तो कावे ने रंग चेंज होना शुरू हो जाए। एक कावा बहुत चंगा है। मैं आपे भी इस्तेमाल किया। इस बहुत जल्दी आराम आना है। तुसा भी अगर बीमार होता है एक कावा बना के इस्तेमाल करो इंशाल्लाह बहुत जल्दी आराम आसी। तुसा एक बार इस्तेमाल कर सो तुसा की आपे पता लग जैसी कि कितना फायदा होया है। कावे ना असर सही तरह करना है। तुसा 2 कप पानी पाया तो 1 कप पानी रह जाए तो सही तरह असर निकल जासी। हुण तकरीबन 1 कप कावा होना जाना पे।
जलाई हो जाए एक कप तब मैं इसकी बंद कर सा एंड ऊपर फिर तुसा दो चीज़ां जड़ियां शामिल करनियां वो मैं दसांगी कि तुसा क्या शामिल करना है एंड ऊपर। और मैं कावे की छान लवांगी। और मैं इस ऐड कर सा शहद और नींबू, आधा नींबू। और इसकी सही तरह मिक्स करना है नींबू की तो शहद की और इस्तेमाल करना है। सुबह शामी तुसा इस्तेमाल करो इंशाल्लाह बहुत जल्दी आराम आ जसी। मैं तुसा सारे कावा बना के इस्तेमाल करो जेड़े भी बीमार हो इंशाल्लाह बहुत जल्दी आराम आपसी इस नाल। तुसा सारे मिकी दसे कि पी के आराम आया कि नहीं आया। तुसा सारे ना शुक्रिया हमारी वीडियो तकने ना। प्लीज़ हमारे चैनल की सब्सक्राइब करी छोड़ो तो हमारी वीडियो की लाइक कर छोड़ो। अल्लाह सुनने वाला है। अल्लाह हाफिज़।